अरे टॉमी, गाड़ी धीरे धीरे चलाना। हाँ मम्मा, मैं बहुत अच्छा गाड़ी चलाती हूँ, बस आप देखती जाओ। अरे टॉमी, ये क्या कर दिया तूने? अब क्या होगा हमारा? चलो जल्दी से यहाँ पे लेट जाती हूँ। अरे मम्मा, क्या कर रही हो आप? टॉमी, ऐसे क्या देख रहा है? तू भी जल्दी से लेट जा। ठीक है मम्मा, अभी लेट जाता हूँ। अरे आज तो मैं इनको छोड़ूंगी नहीं। अरे बाप रे, इनको तो चोट लग गया है। चलो जल्दी यहाँ से भाग जाती हूँ। टॉमी, हम लोग भी यहाँ से निकलते हैं। वाह मम्मा, क्या दिमाग लगाया आपने। दोस्तों, मेरे प्यारे टॉमी के लिए एक लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।